पालने में हदीस में आता है जिसने कुत्ता पाला रोज़ाना उसके आमाल से एक क़िरात नेकी कम होगी, पहाड़ के बराबर नेकियां कम होती, ज़ाया हो रही हैं रोज़ाना डेली बेसिस पे उसकी नेकियां। हमारी शरीयत ने हराम जानवरों के पालने को प्रोमोट नहीं किया, ना हराम जानवरों का बिजनेस को पसंद किया गया है। हलाल हराम की बहस में मैं नहीं जा रहा, पसंद नहीं किया गया है। इस्लाम चाहता है वो काम करो जिसका इंसानियत को फायदा हो। कुत्ता क्या काट के खाएंगे आप? वही बात है, वफादार है तो पालते हैं।